الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وعلماء أهل سنة أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد في شأن حبيبه عليه الصلاة والتسليم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين الصلاة مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم انصرنا على القوم المنافقين اللهم
اللهم انصرنا على القوم المنافقين. اللهم انصرنا على القوم المنافقين والكافرين بجاه النبي الكريم رؤوف الرحيم عليه الصلاة والتسليم. احباب عزیز وقار، حمد و ثنا وقار، ہمارے آج کے جمعہ المبارک کے خطبے کا جو موضوع ہے، دل میں ہے قسط نمبر 3، جو فقط صحیح بخاری اور صحیح مسلم شریف سے حدیث مبارکہ آج کے درس میں پیش کی جائے گی، کہ سرکار ذی وقار علیہ الصلوۃ والتسلیم کو اللہ جل شانہ نے اپنی رحمت کے دوپہر علم غیر کا وافر اعتبار سے حصہ عطا فرمایا ہے، اور یہی مسلمانوں کا عقیدہ ہے، اور یہی قرآن و حدیث کے اندر بات بڑے عدم درجے سے ثابت ہے. سرکار عالی وقار علیہ الصلوۃ والتسلیم اللہ کی عطا سے کائنات میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جو آپ سے پوشیدہ ہو، یہی مسلمانوں کا عقیدہ ہے، اور یہی بات آج ہمارا یہ تیسرا جمعہ المبارک ہے، قرآن اور صرف بخاری مسلم سے آپ کو حوالہ جات پیش کر رہے ہیں کہ سرکار علیہ السلام سے کوئی چیز کائنات میں پوشیدہ نہیں ہے. آج مبارک کے درس میں پہلی حدیث امام مسلم نے صحیح مسلم کے اندر اس کو ذکر فرمایا ہے، باب الفضائل میں حدیث کا نمبر ہے 2277. امام مسلم نے صحیح مسلم میں باب کون سا ہے، باب الفضائل، جس میں فضیلتوں والی حدیثیں امام مسلم نے ذکر کی ہے. باب الفضائل میں صحیح مسلم میں حدیث کا نمبر 2277 ہے. ذرا غور کرنا، لوگ کیا کہتے ہیں اور رب نے سرکار کو کیسی شانیں عطا فرمائی ہیں. سرکار علیہ السلام کے صحابی حضرت جابر بن سامورہ اس حدیث کے راوی ہیں. ان جابر بن سامورہ تھا، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انی لا اعرف حجر ابن مکہ کان یسلم علی قبل ان ابعث انی لا اعرفه الان او کما قال الاسلام والتسلیم. سرکار علیہ السلام نے صحابہ کو ارشاد فرمایا، سننے والے کون ہیں؟ سننے والے کون ہیں؟ صحابہ کرام. یہ جملے کیوں دہراتے ہیں؟ تاکہ ان بعض لوگوں کو علم ہو جائے کہ صحابہ کی شان کا ٹھیکہ تو تم نے اٹھا رکھا ہے، لیکن صحابہ والے تمہیں عقیدے نصیب ہوئے، اس لیے ان باتوں کا بار بار ذکر کرتے ہیں تاکہ ان بعض لوگوں کو جو سرکار علیہ السلام کی شان کے منکر ہیں، آپ کے اوصاف کے منکر ہیں، بےمان ہیں، ان کو پتہ چلے کہ ہم صحابہ کی شانیں تو بیان کرتے ہیں اور ان کا دعویٰ اپنے طرح ایسا ہے کہ شاید ان کے سوا کائنات میں کوئی صحابہ کو ماننے والا نہیں. یہ ان بےمانوں کا دعویٰ ہے. بار بار صحابہ کا ذکر کر کے آپ کو سمجھایا جاتا ہے کہ صحابہ سے حقیقی تعلق اور کا نہیں ہے، آپ لوگوں کا ہے. کیوں؟ جیسا ایمان صحابہ کا تھا ویسا ایمان کون کا نہیں ہے. جو عقائد صحابہ رکھتے تھے سرکار علیہ السلام کے بارے میں، جو عقائد اہل بیت اطہار رکھتے تھے سرکار علیہ السلام کی ذات کے بارے میں، اللہ تعالیٰ وہ عقائد یا رسول اللہ کہنے والے کا
मकसद के बारे में देते हैं और कहे ना सरकार ठीक को उत्तर दे रहे बताने की जरूरत क्या पड़ी है। ऐसी बातें कुछ शरीयत का तो मसला ही है, कोई हलाल हराम का इस हदीस में मसला नहीं आ रहा। इस हदीस में तो ये आ रहा है कि मैं दुनिया में सही तौर पे आने से पहले भी आपको जानता हूं, इस हदीस में ये आ रहा है। इस हदीस का किसी हलाल हराम के मसले से ताल्लुक सिर्फ सरकार अली सलाम की निगाह पाक और इल्म गैब के साथ ताल्लुक है। देखें हजरत जाकर और सामुरा कहते हैं قال رسول الله صلى الله عليه وسلم آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا انی لعارف فرمایا میں جانتا ہوں کیا فرمایا میں اور غور کریں یہاں فقط یہ بھی آ سکتا تھا عارف سرکار نے یوں ہی ذکر فرمایا سرکار نے انی لعارف दो तकीदे यहां से कर दी है। कितनी तकीदे आई है? एक इन्ना के साथ एक लावे तकीद ना आरिफ को तुमने फरमाया तो मेरा हुजूर तो वैसे ही फरमा देते उम्मत के लिए काफी था, लेकिन जो काज लोग उनके इन आने थे ना सरकार की निगाहों में तो उनको देख रही थी, तो उन्हें समझाने के लिए सरकार ने यहां पुख्तगी करने के लिए कलाम की मजबूती के लिए ऐसे पत्थर को जानता हूं ऐसे मक्का का जो मक्के में है। वो पत्थर कहां है? मक्के शरीफ में वो पत्थर मौजूद है। फरमाया सहाबा मैं उसको जानते हो काना युसल्लिमु अलैया कबला अन उबअस। फरमाया मैं उसको उस वक्त से जानता हूं और जानता भी इसलिए और कह रहे ना मक्का तो है पहाड़ों का शहर सारे पहाड़ों पर सरकार यहां एक पत्थर का जिक्र करवा रहे। सरकार ने यह भी फरमाया कि सारे पत्थरों को मैं जानता हूं, क्यों? जिनकी तरफ आप जाने की निस्बत करेंगे उस पत्थर की शान बढ़ जाएगी, उस पत्थर की शान। तो सरकार ने क्या फरमाया? मैं उसको जानता हूं, क्यों? फरमाया अलैया क्योंकि वो पत्थर मेरी जात पे सलाम पेश किया करता था, मेरी जात पे क्या पेश किया करता था? युसल्ली मुसी के साथ सल्लम युसल्ली को तस्ली जिसने कुरान में आया या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। ऐ ईमान वालो इस बैर बताने वाले नबी पर सल्लू अलैहि तुम दुरूद पढ़ो जो स्वाद के साथ सीखा है, वो सल्लिमू और तुम सलाम पढ़ो। तुम क्या करो? सलाम पढ़ो तस्लीमा जिस तरह सलाम पढ़ने का हक है, जिस तरह सलाम पढ़ने का अल्लाह के बालों के यह वही फरमाया मतलब काना सल्लिमू अलैया। मैं उस पत्थर का जिक्र साहबा इसलिए कर रहा हूं कि वो मेरी जात में तुम जो सलाम भेजा करता है, मेरी जात में क्या भेजता है? सलाम करता है। काब से आप गौर करता है काब का अन उबअस। फरमाए इससे भी पहले से मैं जानता हूं कि मैं अपनी मां के पेट से बाहर आया हूं, इससे भी पहले से मैं जानता हूं वो पत्थर मेरी जात पे सलाम मेरा करता है। साबर मैं पैदा होने से भी पहले से जानता हूं, दुनिया में कदम रखने से भी मैं उसको पहले से। और करें हमारे आका की शान कितनी बुलंद है। लोग तो कहते हैं सरकार आ गए जवानी और शबाब के आलम में ऐलान नबूवत हो गया। लोग इस हालत में कहते हैं कि सरकार को दीवार के पीछे डबलता नहीं है, ये वो लोग हैं और ये सरकार अली सलाम खुद अपनी शान बयान करवा रहे हैं।
फरमाया तुम मेरी जवानी और शबाब और ईरान नबूवत के बाद की बातें करते हो, तुम्हारी तो शान ये है कि हम अभी तक दुनिया में हमने कदम रखा ही सही तौर पर, सही तौर पर हम दुनिया में अभी तक आए। साहबा उससे पहले से हम जानते हैं मक्के शरीफ में उस पत्थर को काना मुसल्ली अलैया जो मेरी जात में सलाम पेश किया करता था। कौन तो कहे सरकार की निगाहें कहां तक है, सरकार ने इस्लाम का इल्म कहां तक है, करोड़ों पत्थरों में एक पत्थर आपकी आमद से पहले आपकी जात में सलाम पेश किया करता, बल्कि आप इसको खरबों पत्थरों में से ही एक पत्थर कह सकते हैं कि कायनात में खरबों पत्थर मौजूद है। सरकार अलैहिस्सलाम के इल्म को देखें, सरकार को उस पत्थर का भी पता चल गया अभी दुनिया में कदम मुबारक रखा, और सरकार को यह भी पता चल गया कि वो पत्थर किस जगह मौजूद है, वो पत्थर किस जगह मौजूद है। सरकार ने फरमाया साहबा वो मक्के में ही मौजूद है और अभी तक मैं दुनिया में आया नहीं था, वो उस वक्त से मेरी जात पे क्या भेज रहा है, सलाम भेज रहा है। इन्नी लआरिफ हजरा फी मक्का था, ऐसा मैं उस पत्थर को जानता हूं, मैं उस पत्थर को जानता हूं। अब गौर करें सुनने वाले कौन है, बोलने वाले आदम बनाए आपका कह बजाया गया, सुनने वाले कौन है, किसी साथी ने खड़े होकर ये तो नहीं आज की कौन सी बात यार सुना, अजीब बात है, आप अभी दुनिया में आए नहीं थे, आप अभी दुनिया में आए नहीं थे और एक बेजान पत्थर आप पे कैसे सलाम भेजा, उसको कैसे पता चला कि सरकार ने सलाम आएंगे या सरकार ने सलाम का कोई वजूद है। किसी शख्स ने इस बात के बारे में सवाल और ना ये कहा, अजीब बात है, एक मतलब दुनिया में आया नहीं, माने से पहले अपने आलात बता रहे कि मेरी आमद से पहले क्या होता है। साहबा ने किसी शख्स ने यह सवाल उठाया, क्यों उनका यही अकीदा था जो आपने उन पर अपने आलात फरमाया है कि सरकार तो उस वक्त से है जब रब था या रब के महबूब मुस्तफा करीम थे, तीसरी कोई चीज अभी बनी हुई ना आसमान थे न जन्नत थी न दोजख थी न शम्स था न कमर था न ये सितारे थे न ये जमीन थी, हत्ता के वक्त भी नहीं था, क्योंकि वक्त का ताल्लुक होता है किसी से सूरज और चांद से, इसका ताल्लुक है जब वो ना हो तो वक्त कहां से आएगा। सरकार के सहाबा कभी नहीं अकीदा था कि सरकार किस वक्त से है, इसको सिर्फ रब जानता है, इसको सिर्फ कौन जानता है, कभी तो साहब चुप करके बैठे हो वरना साहब ने कभी भी कोई बात और बात में कौन कर या सुन आपने यूं फरमा इसका हाल क्या है। तो यहाँ साहब चुप है, मालूम हुआ साहब कभी यही अकीदा है कि जहरी राम से पहले की सरकार पूरी दुनिया में हुकूमत फरमाया करते थे, जहरी राम से पहले भी सरकार से कायनात में कोई चीज छुपी हुई, और फिर क्या फरमाया इन्नी लआरिफु हुल आन, साहब पहले भी जानता था उन्हें, आज भी उस पत्थर को जानता हूं कहां मौजूद है और किस तरह मेरी जात में दुरूद और सलाम पढ़ता है। और कहे लोग सरकार की जात में सलाम भी कहो ना, अस्सलाम अलैका या रसूलुल्लाह या फकत या रसूलुल्लाह या अस्सलाम व सलाम अलैका या रसूलुल्लाह कहो, ये सलात के साथ जिस सीने में सलाम का जिक्र है लोग उसको मिटाने की कोशिश करते हैं। और कहें आप उन लोगों का गंदा अकीदा देखें और इधर रब है पत्थरों से भी दूर दूर सलाम करवाता है किन चीजों से, और अभी सरकार आए भी नहीं है, अभी सरकार दुनिया में इमाम मुस्लिम ने सही मुस्लिम ने किताब और फलाए में हदीस के नंबर 2270 में इसी हदीस को जिक्र किया कि सरकार फरमाते हैं अभी तक हम दुनिया में नहीं आए थे, जाहिर तौर पर मक्का शरीफ के उस पत्थर को मैं जानता हूं जो मेरे आने से भी पहले मेरी जात पे दुरूद और सलाम पेश किया करता था। सहाबा में खुश हुए क्योंकि ईमान वाले जब अपने महबूब की शान सुनते हैं तो खुश हो जाते हैं, ये तो बेईमान की सिफत है, सरकार की शान सुनने हमारे यहाँ जब बेईमानों की सिफत है, मैं भी दूर था मैं महबूब मुनाफिक और गुस्ताख की अलामत के
कि आपकी शान सुनना उसको गवाना, और मोमिन की पहचान के आपकी शान सुन के उसका ईमान ताजा हो जाता है, उसका चेहरा बोल की तरह खिल उठता है। अब मसाजे से तो मिटा दोगे, पत्थरों से कैसे मिटाओगे? मेरा अपने अर्श के जन्नत में और जन्नत के मुख्तलिफ दरख्तों के मुख्तलिफ शाखों में अपने महबूब को अपने साथ रखा है, तो ईमानों कहां कहां से मिटाओगे? हसे में तो मिटा लोगे जो तुम्हारे कब्जे में आ गई, कोई किताब तुम्हारे हाथ लगा कि उसमें यार उसमें मिटा है तो उसको भी बाहर क्या करते हैं? अल्लाह माफ करे कहीं ये बेईमान कुरान से ही ना निकालते, इस बात निकाल तो नहीं सकते कि रब ने वादा किया है कयामत तक कुरान का मैं ही हाफिज हूं, इसको कोई नफसी तौर पर इसमें तब्दील नहीं कर सकता। कुरान ने भी या अय्युहन नबी या अय्युहर रसूल या अय्युहल मुद्दस्सिर या अय्युहल मुज़म्मिल, कुरान ने या के साथ आया कभी क्या है? और कहें कुरान भी या रसूल का कहना होता है, कुरान में भी या रसूल मौजूद है, या नबी मौजूद है, या अय्युहल मुद्दस्सिर का समाधि क्या है, या अय्युहल मुज़म्मिल का माने क्या है? अगर सरकार को या के साथ पुकारने ही गुनाह हो गए तो क्या माना करेंगे? यहाँ चादर पहनने वाले कौन मुराद है? सरदार इस्लाम की जात ही मुराद है ना। तो कुरान जब पढ़े तो इराक के साथ सरदार को पुकारे तो वो शेख नहीं बनता। ये कैसी बेईमानी है कि बात कुरान के अलावा आप या रसूलुल्लाह या नबी या अय्युहल मुज़म्मिल या मुदस्सर के तो ये लोग कहें कि शिर्क हो गया, तो ईमान है कि नहीं है? शिर्क है तो फिर कुरान में क्यों आया? कुरान शेर की तालीम देने आया? कुरान तो शेर की बुनियादें उखेड़ने आया है। तो मालूम हुआ जो कुरान में है वो शेर अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम की तस्लीम अहले हदीस सही बुखारी शरीफ की है। किताब का क्या नाम है? सही बुखारी। बोल रहे हैं किताब का क्या नाम है? किताब अल-कुसूफ। बुखारी के मुख्तलिफ चैप्टर सरकार के पास अगर ये सिर्फ आ गई थी तो सरकार ने सहाबा को क्यों से निकली?
ठीक है, सोचने वाली बात है कि नहीं है? हालांकि ये कोई ऐसी बात तो है नहीं कि बताएंगे नहीं तो इनको पता नहीं चलेगा कितनी नमाज है, क्योंकि इसका नमाज के साथ कोई ताल्लुक ही नहीं है। इस बात का नमाज के साथ कोई ताल्लुक ही, इस बात का रोजे के साथ कोई ताल्लुक ही, इसका ताल्लुक सिर्फ सरकार अलैहिस्सलाम के इल्म और निगाह पाक से है। तो गोया सहाबा को बता के समझाना ये रसूल है कि ईमान वाला वही होगा जो इस तरह वाली शान मानने वाला होगा। तो किस तरह मेरी शान को क्या होगा मानने वाला, वो ईमान है। और जो किस तरह मेरे बारे में नजरिया नहीं रखेगा वो ईमान है, वो कौन है? अगर वो ईमान ना होता इन बातों से तो सरकार इन बातों का कभी भी जिक्र करके उम्मत को समझाया। क्या समझा है कि जो माने मुसलमान, जो इंसान को ना माने वो बेईमान है, वो कुछ साधे रसूल है, उस बेईमान का इस्लाम से कोई ताल्लुक हो। और कह रहे हैं अगली हदीस भी सही बुखारी शरीफ की है। अगली हदीस किस किताब की है? सही बुखारी शरीफ किताब और जनाइस, जिस बाब ने इमाम बुखारी की हदीस को नकल किया उस बाब का नाम क्या है? किताब, यानी किस चैप्टर में इमाम बुखारी ने उन हदीसों को नकल किया है जिनमें जनाजे के मुताबिक हदीसों का जिक्र आया था, जो सरकार ने जनाजे कफन कफन के मुताबिक हदीस फरमाई, इमाम बुखारी ने यहाँ उन हदीसों को नकल किया। किताब और जनाज का ये मतलब, किताब और जनाज में हदीस का नंबर 1344 है, 1344 हदीस का नंबर क्या है? 1300। अब और करना इमाम बुखारी हदीस को लाते हैं उकबा तब्न आमिर, हदीस के आगे हजरत सैयदना उकबा बिन आमिर रजी अल्लाह अन्हु अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खारज यौमन फसल्ला अला अहलि उहद صلاته على الميت ثم انصرف الى المنبر فقال اني فارض لكم وانا شهيد عليكم واني والله لا انظر الى حوضي الان واني اوتيت مفاتيح خزائن الارض او مفاتيح الارض واني والله ما اخاف عليكم ان تشركوا بعدي ولكن اخاف عليكم ان تنافسوا فيها तस्लीम। इस हदीस में आपके बहुत सारे अकायद का जिक्र आया है, जो हदीस हमने अभी पढ़ी है उसकी तिलावत की है। इस हदीस में या रसूलल्लाह कहने वाले मुसलमान उनके बहुत सारे अकायद करता है जिक्र है। और करना उपर जब यहां पर कहते हैं कि एक दिन की बात है अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाया, आप एक दिन अपने घर मुबारक से तशरीफ लाए, फसल्ला अला अहलि उहद, किस तरफ तशरीफ लाए? उहद पहाड़ की तरफ। सरकार कहां तशरीफ ले गए? ये मस्जिद नबी से सरकार के सलाम का जिस जगह उस जमाने में जाता कोई 5-6 किलोमीटर दूर है, कहीं मस्जिद नबी से अगर ऊंची इमारत पे जाकर तो नजर आता है, करीब ही है। तो सहाबे कराम में से हजरत उकबा क्या कह रहे हैं? सरकार एक दिन किस तरफ तशरीफ ले आए? जबल उहद की तरफ, पहाड़ उहद की तरफ। और उहद वालों के लिए सरकार ने दुआ खैर फरमाई, और उहद वालों के लिए सरकार ने क्या फरमाई? दुआ खैर की। सुम्मन सारा भाई का मिंबर, फिर सरकार ने सारा मिंबर पे तशरीफ लिया, फिर सरकार ने सारा कहां तशरीफ लिया है? मिंबर पे तशरीफ लिया है। फकाला इन्नी फारतुन लकुम, फरमा ऐसा हवा मैं तुम्हारे लिए फारत हूं, मैं तुम्हारे लिए क्या हूं? फारत, फारा और का, ऐसा हमें मैं तुम्हारे लिए फारत हूं। गौर करना, अब फारत तुल्ला को माना क्या है? फारत तुल्ला कुल, मैं तुम्हारे लिए फारत हूं, तुम्हें तुम्हें इस बात का फायदा दूंगा। अब इसको भक्तों से जो माना लिखा है कि फारत वो शख्स होता है जो किसी मुश्किल घड़ी में आगे जाके आने वालों के लिए मुश्किल को दूर करने का इंतजाम करे, मुश्किल को दूर करने का क्या करे? तो सरकार ने साहबों को क्या फरमाया कि कयामत के दिन बड़ी मुश्किल का दिन है, उस दिन बड़ी मुश्किल से लोगों को
परेशानियों को बड़ा सरकार मुसलमान की कयामत के दिन मुश्किल कुशाई फरमाएंगे। कयामत के दिन क्या फरमाएंगे? मुश्किल कुशाई। हदीस किस किताब की है? याद करें ना, बराबर क्यों बात करते हैं? आपको याद हो सही बुखारी है। किस किताब में है? किताब जराइम में है। हदीस के अंदर कितना है? 1347। और ये पहला आपके नजरिया, हम यही कहते हैं जब कोई मुश्किल आ जाए तो सरदार को पुकारे तो सरदार बंदे की मुश्किल दूर फरमाते हैं। लेकिन हकीकत क्या हो? अल्लाह की अता से मुश्किल दूर करते हैं। अल्लाह पाक ने महबूब को जो ताकतें दे रखी है। दूसरी बात फरमाया वो आना शहीद को ना रहे, और मैं तुम्हारे लिए गवाह हूं, मैं तुम्हारे लिए किस किताब के बीच है?
आज बाद लोग कहते हैं कि सरकार इस्लाम दीवार के पीछे की चीज को जानते ऊंची बोले देख सकते आइए सही बुखारी जिसका तुम 24 घंटे रोना होते हो लेकिन तुम बेईमान ऐसे हो बुखारी से करोगे वो हदीसें जो मशहूर हो चुकी है बुखारी से करोगे वो हदीसें जिनका कोई मुसलमानों के मजहब से ताल्लुक ना हो नहीं माना कि वो हुक्म बाद मुद्दे तक था और बाद में सरकार ने उसको खत्म कर दिया तुम ऐसी हदीसें कहते हो लोगों को सुनाओगे तुम ऐसी हदीसें पढ़ोगे जिनका ताल्लुक आईमा में पूरी इख्तलाफ है हालांकि उन चीजों से कुछ होता तुमने सरकार की शान तो बुखारी से पढ़ी नहीं है लेकिन तुम्हें फिर बुखार आ जाता है अगर सरकार की शान वाली हदीसें तुम बुखारी से पढ़ो हम बुखारी तुम्हें सुना रहे हैं और पूरी दुनिया के इस तरह के लोगों को चैलेंज भी कर रहे हैं अगर किसी को इस हदीस पे किसी तरह का कोई एतराज है क्या ये बुखारी में ना हो तब भी वो एतराज कर सकता है इसकी सनद में खराब हो तब भी उसको इजाजत है इस तरह इस हदीस का माना ना मिलता तब भी उसको इजाजत है और ये कहते हैं सरकार दीवार के पीछे की चीज को देख सकते हैं जानते और इमाम बुखारी सही बुखारी किताब जनाज हदीस का नंबर क्या है 1344 के अंदर इमाम बुखारी कह रहे हैं और ये खुतबा रसूलुल्लाह किन को सुना रहे थे वो सिर्फ आपका या इमाम बुखारी का अकीदा नहीं ये खुद सहाबे के हम का अकीदा है और खुतबा देखो ने ताजदार अंबिया अलैहिस्सलाम मालूम हुआ ये अकीदा रखना कोई बरेली के ताजदार ने नहीं करा ये अकीदा के सरदार से कायनात की कोई चीज पूछीदा नहीं है कि मुहद्दस अल पाकिस्तान ने अकीदा नहीं करा ये वो अकीदा है जो रब ने मुस्तफा को दिया मुस्तफा ने सहाबा को दिया और सहाबा के रेफरेंस से आज हम पढ़ रहे सरकार क्या फरमाते हैं फरमाया व इन्नी वल्ला और कहे इन्नी अल्लाह और फरमाया सहाबा मुझे अल्लाह की कसम है क्या जरूरत थी किस बात पे कसम उठाने की सिर्फ वही बात है कि निगाह नबूवत आने वाले काम लोगों को देख रही थी तो सरकार की इन शान के मुनकर होने थे सरकार ने इसलिए कसम उठा उठा के समझाया कि कहीं ऐसी बात न करना मैं तो कसम उठा रहा हूं कि सारे जहान मेरे और कहे इन्नी वल्ला ऐसा हवा मुझे अल्लाह की कसम है सरकार ने किसकी कसम उठाई है लान शुरू फरमा मैं देख रहा हूं मैं देख रहा हूं लान शुरू लान शुरू फरमा मैं देख रहा हूं वह तुम तक कदम कसी गए किस चीज को इलाहाती फरमा सहबा हम मदीने में बैठ के हौज कौसर में मुरादा फरमा रहे और कहे लानजो इला हौती अलहान फरमा सहाबा मैं तुम्हें अब कह रहा हूं ना इधर तुम्हें कह रहा हूं उधर हौज कौसर में मुरादा फरमा रहा हूं मौजूद कहा है मस्जिद नबवी शरीफ में अरबिस्तान की सर जमीन पर मौजूद है सरकार और खबर कहां की दे रहे हैं कि मैं किसको देख रहा हूं हौज कौसर जन्नत में खबर करे सरकार मदीने में बैठकर सरजमीन अरब पे बैठकर सहाबा को खुतबा दे रहे हैं और क्या फरमा रहे सहाबा इधर तुम्हें देख रहा हूं उधर अपने हौज कौसर को देख रहा हूं उधर अपने हौज आपको पता खड़ा तो नहीं हुआ सिद्दीक के ऊपर ही चलो खड़े हो जाते इनको आपने बड़ी शान दी है मुझे तो नजर नहीं आता यहां से आपको कैसे नजर आता है चलो गुरु के आजम ही खड़े हो जाते उस्मान गनी खड़े हो जाते मौला कायनात ही खड़े हो जाते कोई सहाबी खड़ा होता क्यों उनका अकीदा यही है कि सरकार हमारे जैसे सरकार देख रहे हैं तो बिल्कुल ठीक देख रहे हैं हाथ दे रहे हैं सरकार जैसा वो अपने आप को समझते ये अजीब अजीब बड़ा लिखा बेईमान है जो कुरान सामने उठा के कहता है अल्लाह की कसम है सरकार मेरे जैसे बशर है मैं भी कुरान उठा के सामने कह सकता हूं अल्लाह की कसम
चुनौती में उतार जाता है, वहां से कदम बाहर रुकते हैं, मुकाबले पहले हो जाता है। सरकार हमारे जैसे सरकार ने साहबों को क्या फरमाया, वल्लाही लअंजुरु, ऐसा अब मुझे अल्लाह की कसम है मैं देख रहा हूं, लअंजुरु राम तकीद का बंदा अल्लाह की कसम उठाई तकीद के लिए, इन्हीं इन्हें का जिक्र किया तकीद के लिए, सरकार ने एक बात बताने के लिए तीन तकीदों का जिक्र किया। इसको बयान वाले जाने कितनी तकीदों का जिक्र है, अल्लाह के रसूल अल्लाह के बाद पैगंबर है, अल्लाह के रसूल है, अल्लाह के नबी है, आप एक तकीद की ना लगाते तो मुसलमान के बाद का माना फर्ज हो जाना था, लेकिन सरकार ने कितनी तकीदें लगाई, इन्ना एक बल्ला कसम उठा के कलाम को पुख्ता किया तो, और अंजो हालत के असल सीरा तो है अंजो, असल सीरा क्या है नारा है अंजो से अंजो अंजो वही मंत्र का दिन कसीला अंजो नहीं फरमाया, क्या फरमाया अंजो, और नाम भी किस चीज का है ताकीद का है, तीन बातों को दाखिल फरमाया कलाम की पुख्तगी के लिए, और बात क्या फरमाई ऐसा था अल्लाह की कसम है मैं मदीने में बैठ के हौदे कौसर को जो नबी मदीने में बैठ के हौदे कौसर को देख सकता है वो नबी मदीने में बैठ के पाकिस्तान में अपने गुलामों में निगाह करम नहीं फरमा सकता। बताइए आप सहाबा सुन रहे हैं, आज बैठ सुन रहे हैं, सरकार सुना रहे हैं, किसी ने कोई एतराज है दुनिया में नहीं हुआ, रब ने भी कोई एतराज नहीं किया, अगर एतराज की बात होती तो जिब्रील फौरन आ जाता, जो एक सेकंड के खरों में हिस्से से भी पहले आ जाता है वो आज क्यों नहीं आता, पूछे उनसे, इसलिए नहीं आता, अल्लाह तो पहले फरमा चुका है वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वाहयु यूहा, ऐ लोगों जुबान मुस्तफा रहीम की होती है, जो जारी होता है वो रब का कलाम होता है, रब की मर्जी भी यही है, रब की मर्जी भी मालूम हुआ सरकार से कायनात की कोई चीज छुपी हुई इनसे और एक मौसम में छुपता है यार, दुनिया से कौन सा फायदा जो छुप के दिखाए, ये दुनिया थोड़ी सी है, पूरा वायु थोड़ा सा है, परिश्रम उस सफर के जो सफर मदीना मस्जिद नबी से हौज कौसर तक है, ये दुनिया मदीने से थोड़े फासले पर है, वही उस फासले के जो मदीने से जन्नत तक फासला है, तो सरकार वहां बैठ के जन्नत भी देख रहे हैं हौज कौसर भी देख रहे हैं, तो क्या ख्याल है फिर दुनिया वाले सरकार से चुक सकते हैं। अगली बार फरमा व इन्नी और बेशक मुझे तो मुश्किल लगाना है तो मेरे सुन्नी भाई में लगाना है, सरकार तू मुझे दे दिया गया है, मुझे ये अता कर दिया गया है, मुझे ये अता क्या चीज मफाती कहते सरकार से ना मांगो वरना मुश्किल हो जाओगे, भाई माना सरकार से नहीं मांगा तो किससे जाके मांगे, हमें हमें तो मुझसे कहता है जिन मुहद्दिसीन ने इन हदीसों का जिक्र किया है उनमें तो क्या फरमा है, जिन सहाबा ने इन हदीसों को सुन के चुप की है उन लोगों में तेरा क्या फरमा है, जिस मुस्तफा करीम ने खुद ये जुमले फरमाए हैं उस नबी में तेरा क्या फरमा है, सरकार क्या फरमाते हैं फरमा उती तू रब ने दे दिया है, रब ने हमें क्या की मफाती खजाने फरमा जमीन के जितने खजाने हैं उन सब की चाबी रब ने मुझे ही अता फरमा दी है, खजानों की चाबी दे दी है, किस लिए हाथ को सुबह लिया करा किसी को भीचने से एक रुपया एक चीज न देना नहीं, इसलिए दिए महबूब हम भी मुसल वाले हैं आप हमारे महबूब हैं, जिसको जितना चाहे अता फरमा दिया जिसको जितना चाहे, तो सरकार ने क्या फरमाया आपने सारे खजान की चाबियां मुझे दे दी, किसकी दाती दी से
सफर भूला न करे। इस किताब के हदीस है सही बुखारी के हदीस किताब जनाज में 1347 का नंबर है। सरकार आगे बनाते हैं, ये बड़ी मजे की बात है। वैसे तो सरकार की हर बात ही लोक कंदोल होती है, ये इसलिए बन रही है। इस बात के सुनाने से पहले तमीदन आपसे एक सवाल है। एक तरफ पूरी दुनिया के लोग इकट्ठे हो जाए, मैं भी आप भी और भी और भी बिल्कुल बर्बाद, और ये सारे के सारे एक ऐसी बात कहें कि यूं हो गया है कोई भी बात, और दूसरी जानब फकत सरदार अली सलाम व तसलीम फरमा दे ये इस तरह नहीं है बल्कि किस तरह है। फिर सुन ले पूरी कला के लोग अवाम उन्नास एक जगह जमे होके कहें कि ये इस तरह है, और सरकार अकेले फरमाए नहीं ये इस तरह नहीं बल्कि ये इस तरह है। बताइए पूरी दुनिया के आम लोगों की बात को मानना फर्ज होगा या सरकार ने सलम की बात को? ऊंची बोल रहे ऊंची। अब सुनिए हदीस सुनिए, किताब सही बुखारी है, किताब में बयान है हदीस का नंबर 1300। सरकार ने सलाम ने साहब को फरमाया वह इन्नी वल्लाहि वह इन्नी वल्लाहि फरमाया बेशक अल्लाह की कसम और बेशक अल्लाह की कसम मा अखाफु अलैकुम अन तुशरिकु बादी, फरमा सहाबा मुझे रब की कसम है मेरे बाद मेरी उम्मत कयामत के दिन तक मुशरिक नहीं हो सकती। और मेरे अल्फाजों पर इन्नी वल्लाह फरमा बेशक मैं अल्लाह की कसम उठा के कहता हूं। सरकार साहब को फरमा रहे फरमा क्या रहे फरमा वल्लाही मा अखाफु अल्लाह की कसम मुझे कोई खौफ नहीं है, अल्लाह की कसम मुझे कोई खौफ नहीं है। अलैकुम साहब तुम पे कयामत तक आने वालों पर अपनी उम्मत में मुझे इस बात का कोई खौफ है। किस तरह फरमाया रब की कसम उठा के फरमाया वो बात क्या है फरमाया हम तो शरीक को बाली कि मेरे बाद मेरी उम्मत में लोग शिर्क करें, फरमाया अल्लाह की कसम है साहबा जो मर्जी ये करते फेरे लेकिन मेरी उम्मत में कयामत तक कभी शिर्क दोबारा आ सकता। ये किसको फरमान है? अब उस तमहीद को लागू करें जो पहले आपको सुना चुका हूं। आपके नबी अलैहिस्सलाम अल्लाह की कसम उठा के कहें कि मेरे बाद उम्मत मुशरिक हो सकती नहीं, और इधर कोई बंदा हो या कई बंदे हो या वो तमीज वाले बात सारी दुनिया वाले बात आए और कुरान पे और सर पे एक कुरान नहीं हजारों कुरान उठा के खड़े हो जाए और कहे कि उम्मत मुशरिक हो गई है। बताएं किसकी बात मानना फर्ज है? ऊंची नहीं मुझे मजा नहीं आया ऊंची हो रहा किसकी बात मानना फर्ज है? मुस्तफा करीम अलैहिस्सलाम की बात पे ईमान रखना फर्ज है, और जरा उसके बारे में भी तो पूछे न शरीयत से ये किस तरह का ईमान है। एक बात पर सही हदीस में हर वक्त रोना रहता है बुखारी की हदीस का। मैंने तुझे ये बुखारी के हदीस पढ़ के सुनाई है बार बार, किताब का नाम भी लिया जा रहा है उस चैप्टर और बाब का नाम भी लिया जा रहा है और हदीस का नंबर भी बार बार दोहराया जा रहा है। अगर हम इस बात में थोड़े से भी गलत होते कभी भी हम इतना वाज़े लफ्ज़ों में कलाम ना, और ये नहीं कि आपकी मस्जिद में बंद है, ये अगले दिनों तक इंटरनेट पे अपलोड हो जाएगी, पूरी दुनिया में लोग इसको सुन सकते हैं, वो बेईमान भी सुन सकता है, और उस बेईमान को चैलेंज है मिंबर रसूल पे बैठ के आले सुन्नत का
परिवार को इस हदीस में कोई कलाम है तो मैदान में उतरे साबित करेंगे बुखारी की हदीस नहीं, साबित करेंगे हदीस किताब नहीं, और साबित करेंगे हदीस सनद के पास ठीक नहीं, साबित करें मैदान में आके जो मफहूम मैंने अर्ज किया अपनी जुबान में इस हदीस का ये माना नहीं है। और आपको मजे की बात बताऊं, मैं तो इसको पढ़ रहा हूं आपके सामने किताबुल जनाइल से, पता है इमाम बुखारी ने इस हदीस को सही बुखारी में कितनी जगह नकल किया है। इसके अलावा किताबुल जनाइल के अलावा पांच और जगहों पे कोई पूरी बुखारी में हदीस छह मरतबा इमाम बुखारी ने जिक्र किया है। कितनी बार जिक्र किया है हदीस के जिस जुमले पे हम पहुंचे हुए हैं, सरकार क्या उठा रहे हैं अल्लाह की। अब आप भाई भी बोल रहे हैं मुमकिन है ये सरकार के जुमले तो हराने की बरकत से आप हमारे मस्जिद बनवा दें। सरकार ने क्या उठाई, अब सरकार के जुमले बोल रहे हैं, सरकार ने फरमाया वल्लाही, क्या ये तो आपको आता है, बोल रहे हैं क्या फरमाया वल्लाही, जुमले आगे क्या है मा खाफू, बड़े बड़े मा खाफू अलैकुम मुसलमानों को मुशरिक बनाता है। किसी ने मिलाद किया माजला वो मुशरिक हो गया, कोई कब्रिस्तान चला गया वो मुशरिक हो गया, किसी ने वो शहादत रजी अल्लाह अन्हु को इशारे साफ करते हुए सदका ख्याल किया क्या वो शहीद मकान है वो मुशरिक हो गया, किसी ने नाम सुना कह दिया वो मुशरिक हो गया। इस बेईमान से कुछ है हम तेरी बात माने या जिस नबी की बात पे कलमा पढ़ के बंदा मुसलमान होता है अपने आका की बात को माने, इसको इतनी तमीज ही नहीं है। इस्लाम में शिर्क कहते हैं इसको है, जब तक बंदे का ये अकीदा ना हो कि अल्लाह के सिवा कोई और भी इबादत का मुस्तहिक है, इस तरह जिस तरह के रब इबादत का मुस्तहिक है, नंबर एक। नंबर दो, जब तक किसी शख्स का ये अकीदा ना हो कि जिस तरह अल्लाह वाजिब वजूद इसी तरह अल्लाह के सिवा कोई और भी वाजिब बोल, जब तक ये दो बातें किसी के जहन में ना हो या इनमें से कोई एक, उस वक्त का बंदा मोबाइल है तो ही परस्त है मुशरिक बन सकता है। इस्लाम में शिर्क की ये दो किस्म है बस, चलो वो तो है ही किसी खाते के नहीं है, जो कहते हैं हम गैर मुकल्लद हैं तुमको तो आग लगाओ, बात करते हैं हम दूसरों की जो अपने आप को हिंदी भी कहते हैं उस बंदे को इसने याद किया था ये मुसीब हो गया फलाने अब दाता के दिल से मदद मांग ली कि आप अल्लाह के एक बंदे हैं मैं मुश्किल में हूं अल्लाह से दुआ करें रब मेरी मुश्किल को, तो ये मुश्किल हो गया ना जाने इनके हर शेर के है किस चीज का नाम, इनसे पूछे ना कब्रिस्तान जाने से तो बंदा मुश्किल बनता है, कब्रिस्तान में होती क्या है यार, कब्रिस्तान में क्या बनी होती है कब्रें, तो मतलब क्या निकला कब्र पर जाना शिर्क है, कब्र पर जाना कब्र के ऊपर जाना तो शिर्क है, तो अंदर जाना तो उस बात शिर्क ना नहीं तुम्हारे नजरी कि जब ये ऊपर गया तो अकेला गया, जब अंदर गया तो कई बंदे इसके साथ गए, कई बंदे इसके, कोई होश करो कोई अकल की बात करो, बात वो करो जिसका कोई कुरान और हदीस से सबूत भी मिलता हो, ऐसे ना उम्मत को मुशरिक बनाओ। अजीब बात है सरकार अल्लाह की कसमें उठाएं कि मेरी उम्मत में दोबारा शिर्क ना सकता, और लोग आज सजदे में बैठ के कुरान झूठी कसमें उठा के कहें फलामी मुशरिक फलामी मुशरिक और फलामी, आप बिल्कुल बताइए इनकी किताबों में मुझे और आपको मुशरिक लिखा हुआ है, मुझे आप बिल्कुल क्या लिखा हुआ है
मान होगा बजा क्या है कि अच्छा का निशाने मानते बजा के अगर साहबा को भी तो हमारे अंदर तो साहबा होने हैं लेकिन मैं आपके सामने अभी से पेश कर रहा हूँ सरकार ने जो फरमाया अल्लाह की कसम मेरे बाद उम्मत में शेख आ सकता वो साहबी खड़ा होगा रसूल आपको कैसे पता चल गया है उम्मत तो आएगी क्यामत आप तो अभी उठ के इस दुनिया से तशरीफ ले आएंगे कोई साहबी खड़ा तो साहबा का खड़ा ना होना भी इस बात की दलील है कि साहबा का यही अकीदा है कि सरकार की निगाह क्यामत तक कायम रहेगी सरकार से कोई चीज कायनात में छुपी हुई तो गलत कह रहे हो तो फिर आपके सवाल है अगर ये गलत है तो फिर साहबा खड़े क्यों नहीं हुए उनका खड़ा ना होना ही बताता है उनका अकीदा यही था कि कायनात का गुजारा सरकार से छुपा हुआ और आपका अकीदा भी तो यही है अगर हम ये अकीदा रखें तो मुशरिक साहबा ने भी तो यही रखा है पर हम तो उस दर्जे तक पहुंच ही नहीं सकते जिस दर्जे की मोहब्बत साहबा सरकार से भी हमारे पास कहा नहीं है अब सरकार इस्लाम ने साथ साथ एक बार इशारा फरमाई फरमाया वलाकिन अखाफु अलैकुम अन तनाफसु फीहा हाँ साहबा मुझे अपने उम्मत के बंदों पर अगर खौफ है अपने बाद इस बात का है कि लोग दुनिया की दौलत की मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाएंगे दुनिया की दौलत की मोहब्बत में क्या हो जाएंगे इस कदर गिरफ्तार हो जाएंगे कि दौलत कमाने के लिए रब रसूल की शरीयत को भी तोड़ बैठेंगे लेकिन जो फरमाया था आज वो सामने है जो फरमाया था आज वो 1450 साल पहले कलाम हो रहा है आज हम उसको अपनी आंखों से देख रहे हैं अब तो परिवार मुर्दा जानवर लोगों को खिला रहा है मुर्दा जानवर मर गया है और वो कह रहे हैं उसने आज 10,000 का खरीदा मुर्दा जानवर उसको दबा करके मुसलमानों को खिला रहा है इसके दिल में दुनिया की मोहब्बत है कि नहीं है अल्लाह है इसके दिल में दुनिया की मोहब्बत धारण कर चुकी है इसने अल्लाह के दीन को ठुकरा के चंद खोटी दौलत के सिक्के कमाने के लिए लोगों को हराम खिला दिया और हमारे मुल्क में क्या नहीं होता आप सब आदमी को पता है इश्वत इधर सूद इधर गरीबों का हक यही माना जाता है शादी का हक यही माना जाता है ये क्या है किस चीज के रास्ते दुनिया की दौलत की मोहब्बत के रास्ते अगर ये गिरफ्तार ना होते तो शरीयत को आगे रखते दौलत को पीछे दौलत को दौलत आप कमाए लेकिन शरीयत की रोशनी में हराम तरीके से इस्लाम आपके दौलत कमाने से रोकता था इस्लाम तो आपको रोकते हराम तरह से अल्लाह ताला पर तो उसे दुआ है सही मानों में हम सबको अल्लाह पाक कुरान सुन्नत का फहम अता फरमाए और सही मानों में दीन को समझ कर उन्हीं अकायद पर जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए इंशाअल्लाह रहमान अगले जुमे को मुबारक पे इल्म है सही बुखारी मुस्लिम इसके हवाले से चौथी किस्त जिक्र करेंगे अब आपसे अपील